أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مرتحبي. يا أكرم الخلق معلم من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوال و تمام برحان و عظم شان کی حمد و ثنا اور حضور و نور شافع یوم النشور، دستگیر جہاں، غم گسار زمان، محسن انسانیت، اسوہ آدمیت، قائد المرسلین، رحمت للعالمین، احمد مجتبی، جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ و بارک وسلم کے دربار گوہربار میں خلیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، محتشم سامع حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 16 سال سے ماں بعد تک. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ یہ ہر مہینے ہمارے موضوعات میں سے ایک موضوع اس سے متعلق ہوتا ہے، اور ولادت سے لے کر مسلسل سیرت کے اہم مقامات موضوع سخن بنائے گئے ہیں، اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس زندگی خواب و اعلان نبوت سے پہلے کی ہو یا اعلان نبوت سے بعد کی ہو، ساری کی ساری اتنی عظیم ہے کہ اس کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے سبق کی حیثیت بھی رکھتا ہے، اجالا اور روشنی کا مقام بھی رکھتا ہے. اس واسطے کہ اعلان نبوت سے پہلے جو سال گزرے ہیں، وہ سیرت کے 40 سال خالق کائنات جل جلالہ کی توحید کے بھی دلیل بنے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بھی دلیل بنے، کیونکہ کفار مکہ نے جو اپنے گھڑے ہوئے بتوں کو سجدہ کرتے تھے، انہوں نے بغیر دیکھنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تسلیم کر لیا اور خالق کائنات کو مان لیا، تو کس چیز کی بنیاد پر ان کے سامنے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سال موجود تھے، 40 سال کا کردار موجود تھا، اور 40 سال کی صداقت موجود تھی، 40 سال کا بے غبار اور بے داغ کردار دیکھ کر انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان پر بغیر دیکھنے کے خدا تعالی کو تسلیم کر لیا. اس واسطے اس مقدس کردار کا جس قدر بھی ہم مطالعہ کریں اور اس کو سمجھیں، اس میں تدبر کریں،
हमारे लिए हर जिहत से इसमें रोशनी मौजूद है। जो उस जमाने के हालात के मुताबिक जिस तरह कारवाने हक की हौसला अफजाई हो रही थी और महबूब अलैहिस्सलाम जिस तरह गिर्दो पेश को देखकर एक मुनज्जम तरीके से अपने सूर्य को आगे बढ़ाने की तैयारियां कर रहे थे, आज के धुंधलकों में भी जिस वक्त हम सीरत के इन असबाब को पढ़ते हैं समझते हैं, हमारे लिए मंजिल की तरफ चलना आसान हो जाता है और सीरत से दिलों को हौसला और जुरत मिलती है कि जिसकी वजह से आज के इनकलाब की तरफ बढ़ना हमारे लिए आसान हो जाता है। हमारे आज के गुफ्तगू का जो हिस्सा है इसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के अहम वाकयात में से एक हर्ब फिजार है, दूसरे नंबर पर हिल्फुल फुदूल है और तीसरे नंबर पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाम की तरफ दूसरा सफर जो सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम मैसरा के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। ये मरहला सीरत की उस हिस्से से मुतल्लक है कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबाब की दुनिया में कदम रख चुके थे और जमाना आपकी इफ्फत और पाक दामनी पर गवाहियां दे रहा था। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह अहद शबाब के दिन रात तकवा और परहेजगारी के माहौल में गुजार रहे थे, आपका पैकर मुकद्दस और आपका किरदार आपकी तरफ से दावत दिए जाने के बगैर ही लोगों को हक की तरफ मायल भी कर रहा था और कायल भी कर रहा था कि वो माहौल जो कुफ्र और शिर्क से भरा हुआ है, जिसमें हर तरफ लाकानूनियत है, गसब है, जबर है, जुल्म है और सितम है और झूठ के गुबार छाए हुए हैं, फरेब के हर तरफ दाग नजर आते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे माहौल में अपने किरदार की चादर इतनी साफ रखने वाले हैं और अपनी सीरत और अपने किरदार के लिहाज से शबनम से भी ज्यादा शफाफ मंजर पेश कर रहे हैं। जू जू उम्र मुबारक में इजाफा होता जा रहा था, वलल आखिरतु खैरुल्ला का मिनल ऊला, हर बाद वाला साल वो पहले से कहीं ज्यादा उजालों का जामिन बनता जा रहा था। वो लोग जिन्होंने बचपन देखा और फिर बचपन के बाद जवानी को देखा, बचपन में जो किरदार की पाकीजगी थी उसके बारे में लोगों का शायद ये भी ख्याल होगा कि जिस वक्त ये आलम शबाब को पहुंचेंगे तो शायद ये पहले वाला मंजर बरकरार ना रहे और जवानी की वजह से उसमें कोई फर्क आ जाए, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर बाद वाला लम्हा जो है उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने मजीद बरकतें दी हैं, मजीद नूर दिया है, मजीद तकवा, मजीद परहेजगारी और मजीद इस्लाह का पहलू गालिब आता गया है। इस वास्ते ये बतदरीज तरक्की का एक सफर था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद शबाब में कदम रखा है, लोग ये सोच रहे थे शायद पहले से अब कमी आ जाएगी, तकवे के मेयार में कुछ कमी बाकी हो जाएगी, लेकिन रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक का हर लम्हा जो जो गुजरता गया है एक नया उफक खुला है, नए दरवाजे खुले हैं, नई इबादत का मंजर नजर आया है और नई सीरत के फूल खिलते हुए जमाने को नजर आए हैं। ये वजह थी कि लोग बतदरीज मुतासर होते गए हैं और कायल और मायल हो गए हैं कि इनका बचपन भी कितनी पाकीजगी और नफासत के दौर में गुजरा है और वो जवानी जो जुनून का एक शोभा है जिसमें बंदे को कोई पता नहीं चलता, उसको शोला भी कहा गया और शोभा जुनून भी कहा गया। ये महबूब अलैहिस्सलाम जिस वक्त उस वादी में कदम रखते हैं फिर भी फरिश्तों से ऊंचा मकाम इनका नजर आता है। वो जवानों के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म की तलवीस की चीजें आ जाती है और कजरवी के जो मनाजर देखे जाते हैं, जमाना देख रहा है कि ये वो महबूब अलैहिस्सलाम है। जब उस वादी में कदम रखा है
फिर भी इतने पाक हैं, इतने साफ हैं, इतने शफाफ हैं, इतनी बुलंदियां किरदार में मौजूद है और इतनी उजाले सीरत में मौजूद है कि क्यामत तक के नौजवान रहती दुनिया तक जब इस अहद शबाब को देखेंगे तो उनके लिए इस अहद शबाब ने ऐसी रहें मुहैया कर दी है। ये खुद तो बुलंद मर्तबे पा ही गए हैं लेकिन इस शबाब के जो कदम है जो रहे हैं क्यामत तक का जो नौजवान भी उधर नजर करेगा उसको देखेगा खाल के कायनात जल्ला जलालहू उसे भी फिरदौस के बालाखानों का मालिक बना देगा। मुहतशम सामिन हजरात रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 20वें साल तक पहुंचने वाली है। उस वक्त एक लड़ाई कुफ्फारे मक्का के उस जाहिलियत के जमाने में जो हर्बे फिजार के नाम से तारीख में मौजूद है, इसको बाद लोग फुजार भी पढ़ते हैं लेकिन सही लफ्ज इसमें हर्बे फिजार किताल के वजन पर है। किताल बमाना मुकातला और फिजार बमाना मुफाजरा। हर्बे फिजार इसको इसलिए कहा गया कि वो महीने जो हराम थे उनमें ये लड़ाई लड़ी गई और उनमें किताल हराम था। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लड़ाई का जिक्र खुद करते हैं और फरमाते हैं कुंतु उनब्बिनु अला आमामी, मैं इस लड़ाई में मौजूद था लेकिन किताल में शरीक नहीं थे, उसमें शिरकत किस लिहाज से थी। कुंतु उनब्बिनु अला आमामी, फरमा मेरे चच्चे इस जंग में शरीक थे और दुश्मन उनको तीर मार रहे थे और मैं उनसे तीरों को रोक रहा था, मैं उस दिफा में मसरूफ था और जो इस जंग का फजूर वाला सिलसिला था जिसकी वजह से इसको फिजार से ताबीर किया जाता है वो किताल का मरहला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताल में हिस्सा नहीं लिया, अपने चचों से तीरों को रोका है और उस मकाम पर उनके साथ तावुन भी किया है और फिजार की जो तलवीज थी और जो गुबार था उससे अपने दामन को महफूज भी किया है। कुन तो उनब्बिलु आला आमामी, मुहद्दिसीन कहते हैं अरुद्दु अनहुम कि मैं उनसे तीर रोकता रहा और तीरों से उनको महफूज करता रहा, इस लिहाज में शिरकत साबित हुई है। लेकिन किताल और मुकाबला जिसकी वजह से फजूर का कोई माना मनसूब हो सकता था, रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे महफूज रहे हैं। ये जंग कुरैश बनी कनाना एक तरफ है और कैस का कबीला दूसरी तरफ है, आपस में मुसलसल ये लड़ाई हो रही थी और रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगरचे किताल में शरीक नहीं हुए लेकिन इस सफ में मौजूद होने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने फतह दिलाकर उन्हें अता फरमाई है जिस जानब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे और खड़े थे। मेरे भाइयों, रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस हर्बे फिजार के अंदर शरीक होना और उस दौर में भी एक भरपूर किरदार अदा करना और इसके साथ फिर हिल्फुल फुजूल के अंदर बाकायदा शिरकत करना, उसका जिक्र करना, उसका हवाला देना और उसकी फजीलत को बयान करना, ये रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का वो दरख्शां बाद है जिसकी बुनियाद पे आपने जो कवानीन बाद में वजा करने थे, जो मुआहदे उनको आपने बाद में तरतीब देना था, आपने अपनी जिंदगी की इस मरहले में अपनी सीरत से ये निशानदेही कर दी और वाजे कर दिया कि मैं हक का झंडा बुलंद करने वाला हूं, मैं जुल्म के खिलाफ और जबर के खिलाफ जिहाद करने वाला हूं, मैं इस दुनिया को एक नई सोच देने वाला हूं और इसको इनकलाब की राह पे लगाने वाला हूं। महबूब अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के इस मरहले में भी अपने दौर में कायदाना किरदार अदा किया है। मेरे भाइयों, तवज्जो से, हिल्फ वादे को कहते हैं और हिल्फ इत्तिहाद को कहते हैं। लफ्ज हल्फ अलहदा है और हिल्फ ये सीरत का अहम मरहला जो है इसको हिल्फुल फुदूल से ताबीर किया जाता है। हिल्फ है, एक वादा है। इसका पस मंजर यह था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मक्का शरीफ में है, हजरत अमर बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु, उनके वालिद आस बिन वायल, वो मक्का शरीफ में, उनकी एक अच्छी हैसियत है। जुबैद नामी इलाके का एक बंदा वहां पहुंचा है, वो ताजिर था और अपना सामान तिजारत लेके मक्का शरीफ आया था। अमर बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद आस बिन वायल, उन्होंने उस बंदे से खरीदारी की, सौदा खरीदा, लेकिन पैसे देने से इनकार कर दिया। अब ना कोई वहां पे ऐसा अदालती निजाम कायम था और ना ही कोई ऐसी हुकूमत थी कि वो जो अजनबी इंसान मक्का शरीफ में आया है वो कहीं अपनी दरखास्त पेश करता और किसी थाने या कचहरी में जाता और अपने हक के लिए मुतालबा करता। उसने ये आस बिन वायल के कबीले के जो लोग हैं उनसे राब्ता किया है और अपना मतलब और मुद्दा बयान किया है, मैं अजनबी हूं, दूर से आया हूं और सामान तिजारत मेरे पास था, इन्होंने मुझसे इतनी चीजें खरीद ली है मगर ये मुझको अदायगी रकम की नहीं कर रहे। लेकिन वो अकरबा परवी और खानदान के लोगों को नवाजने का जो एक वहां पे दस्तूर लायक था, किसी ने इस अजनबी की बात पे कान नहीं धरा कि इसको पैसे दिलवाए जाए और रकम की अदायगी करवाई जाए। बिल आखिर उन्हें ये तजवीज जहन में आई, वो मक्का शरीफ में हरम के पास पहाड़ की चोटी पे चढ़ गए। जब सुबह का वक्त हुआ, सारे कुरैश का ये दस्तूर था, उन्होंने अपनी अपनी जगह हरम के बाहर अपने लिए मुतय्यन कर रखी थी, जो उनके दूसरे लफ्जों में डेरे थे, जहां वो अपने अपने कबीले की मीटिंगें करते थे और दिन भर उनके प्रोग्राम जारी रहते थे। जिस वक्त सुबह का वक्त होता है, हरम की फिजा में ये लोग बैठे हैं, हरम के दुश्मन है और हरम के मुतवल्ली बने हुए हैं, हरम शरीफ के इर्द गिर्द इनकी बैठके हैं, वहां आके बैठ गए हैं। वो अजनबी इंसान पहाड़ी पे चढ़ के ऐलान करता है, या मक्का वालों, मैं दूर से आया था। इब्ने हिशाम ने उसकी अशआर भी लिखे हैं जो उन्होंने उस वक्त फौरन फिलबदी पर दिए थे कि मैं दूर से आया हूं और सामान तिजारत लेके आया हूं, हरम को अमन की जगह है और यहां लोगों को उनके हकूक मिलते हैं, मगर मुझसे मेरा हक छीन लिया गया है और मेरा हक गसब कर लिया गया है, मुझसे चीजें खरीदी गई है और मुझे पैसे नहीं दिए गए। जिस वक्त उनकी ये आवाज फजर के वक्त और तुरुबे आफ्ताब के बाद फिजा में गूंजती है, सारे कुरैश के बड़े बड़े सरदार जो बैठे हैं वो मुतवज्जे होते हैं, अजनबी कौन है, ये क्यों बोल रहा है, एहतजाज क्यों करता है, किसने इन पर ज्यादती की है और किसने जुल्म किया है। जिस वक्त उस आवाज ने इज्तिराब पैदा किया तो सबसे पहले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े चचा जान जिनका नाम जुबैर था, जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब, वो खड़े होते हैं, इस आवाज को और इस दर्द को महसूस करते हैं और सारे कुरैश के सरदारों की मीटिंग बुला लेते हैं और इस सिलसिले में वो एक कानून पास करना चाहते हैं, एक वादे पे सब सरदारों के दस्तखत करवाना चाहते हैं और सबसे मिलकर एक इत्तेहाद बनाना चाहते हैं। और उस इत्तेहाद का सबसे बड़ा मकसद यह है कि कभी भी जालिम की हिमायत नहीं कायम की जाएगी और कभी भी मजलूम को तन्हा नहीं छोड़ा जाएगा, अगरचे कोई करीबी जुल्म करे या कोई दूर वाला जुल्म करे। मक्का शरीफ के अंदर किसी पर अगर जुल्म किया गया तो उस जुल्म को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, यहां तक हम सब मुत्तहिद होकर जालिम के खिलाफ लड़ेंगे और उस वक्त तक लड़ते रहेंगे जब तक जालिम से हक लेके मजलूम को दे नहीं दिया जाता। लिहाजा ये तहरीक थी जो जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब ने शुरू की है और रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने अभी ऐलान नबूवत नहीं किया, जिंदगी के इस मरहले में है, महबूब अलैहिस्सलाम इसके हरावल दस्ते में मौजूद है और खुद इरशाद फरमाते हैं, शहीद तो हिल्फन फी दार अब्दुल्लाह बिन जुदान, मुझे याद है जब अब्दुल्ला बिन जुदान के घर मीटिंग हुई थी और वायदा पास हो रहा था, मैं उसमें मौजूद था, मा उहिब्बो अन्नली बिही हुमुरन न्याम, मैं उस वायदे को इतना पसंद करता हूं, इतना पसंद करता हूं, अगर कोई मुझे यह कहे कि तुम सिर्फ ऊंट ले लो और इस वायदे की शिकों को तब्दील कर दो, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मुझे ऊंट मंजूर नहीं है, मुझे वो वायदा इतना मकबूल है और इतना पसंद है जो उस वक्त
हमारी कोशिशों से जिस पे सब ने इत्तेफाक किया था, फरमाया मैं दुनिया के मालो मता को उस वादे के मुकाबले में हेज समझता हूं, क्योंकि मेरी दावत, मेरी तहरीक और मेरे पैगाम पर वो दावा, वो वादा, उसको मुरतब किया जा रहा था, और जिसका शरे फरिस मजमून ये था कि कभी भी मजलूम को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा और हर हाल में मजलूम की मदद की जाएगी। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हिल्फ में मौजूद है, और बाद में ऐलान नबूवत के बाद उसका हवाला देते हैं और इतना उससे मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। हुमर नाम सुर्ख ऊंट जो उस जमाने का बड़ा बहुत बड़ा सरमाया थे और उनको बहुत कीमती समझा जाता था, फरमाया इस मुआहदे को मैं तरजीह देता हूं, और यहां तक फरमा दिया आज भी अगर कोई शख्स मुझे उस मुआहदे का हवाला देगा जो अहदे जाहिलियत के लोगों के साथ उस वक्त किया गया था और उसको मुरतब किया गया था, फरमाया उसका हवाला दे कि आज भी जो मुझे मदद के लिए बुलाएगा मैं उसके लिए मदद फौरन पहुंच जाऊंगा। हिल्फ फजूल का इसमें एक वजह तस्मिया यह बयान की जाती है कि ये चार हिल्फ थे, चार मुहदे थे, तीन इससे पहले हो चुके थे और ये चौथा था, और इससे जो माकबल में मुहदा कई सालों पहले हुआ था, इस तरह के हालात में उसमें जितने लोग भी शरीक थे उनके नाम में लफ्ज फजल आता था, तो इस लिहाज से ये मुहदा भी उनके नाम पर ही मनसूब कर दिया गया और हिल्फुल फजूल कह दिया गया। दूसरी वजह यह बयान की जाती है जो उन पहले मुआहदों की शरायत थी वही इसका भी मजमून था कि जालिम को रोका जाए, मजलूम की मदद की जाए, इस मुआहदे के उन शरायत की बुनियाद पर इसका नाम वही रख दिया गया। और तीसरा मतलब यह है, फजूल का मतलब यह है कि जो किसी के हुकूक हो, किसी की अजमतें हो, किसी की इज्जतें हो, उनको लूटा जा रहा हो तो उनको जिसकी है उनकी तरफ लौटा दिया जाए और वापस कर दिया जाए, अपने मकाम पे उनको रखा जाए और हुकूक को हुकूक वालों को दे दिया जाए। यही मतलब था इस लफ्ज का, इस वास्ते तारीख में और सीरत में इस मुआहदे का नाम ही हिल्फुल फजूल पड़ गया। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक का वो मरहला अभी इससे 20 साल बाद वही का सिलसिला शुरू होने वाला है, मगर इस्लाह की तरफ जहन कितना मायल है और इस कदर कोशिश है, और मुफस्सरीन इसी वजह से कहते हैं यकादु ज़ैदुहु युदीउ वलौ लम तमसस्हु नार, आपके अंदर जो तेल था हक वाला करीब था कि वो खुद ब खुद रोशनी कर देता अगरचे वहज की दिया सिलाई से उसको रोशन ना किया जाता, अगरचे वहज का पैगाम ना भी आता। आप 40 साल तक तो सब्र कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे कि खालिक कायनात जिल्ला जलालहू की तरफ से पैगाम आएगा तो फिर मैं पूरे भरपूर तरीके से दावत का काम शुरू करूंगा। यकादु ज़ैतुहु युदीउ वलौ लम तमसस्हु नार, करीब था कि आपका जैतून और आपका हक वाला वो तेल जो है वो अपनी रोशनी बखेरना शुरू कर देता। इस वास्ते कि सीरत के जितने भी लम्हात हम देखते हैं उनमें हर तरफ महबूब अलैहिस्सलाम के बैकरे मुनव्वर पर जहां इस्लाह तकवा परहेजगारी के मनाजर नजर आते हैं वहां दूसरों को भी इसकी तरफ ले जाने के लिए महबूब अलैहिस्सलाम बेचैन नजर आते हैं और मुस्तरिब नजर आते हैं, और उसी का ही ये नतीजा था कि आपने अपने उस दौर में भी मजलूम की हिमायत के लिए और जालिम के जुल्म का जवाब देने के लिए इतने बड़े इत्तेहाद को तरतीब दे दिया था, और इसने फौरन अपना रद्द अमल जाहिर करते हुए आस बिन वायल से जितने भी उसने सामान तजारत खरीदा हुआ था सारे का सारा उस अजनबी की तरफ वापस करवा दिया, और उस वक्त तक उसको नहीं छोड़ा गया जब तक अव्वल से लेकर आखिर तक सारी मबिया के जितने भी अफराद थे सारे के सारे वापस नहीं किए गए। जो कुछ भी खरीदा गया था ये कीमत देने से और पैसे देने से जिस वक्त इनकार कर रहा था, तो इस हिल्फ की बरकत की वजह से और इस हिल्फ और इत्तेहाद की इस बरकत की वजह से उसको उसका हक दिलाया गया, और रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, फरमाया अला मन ज़लम मुआहिदन वंतकसहु, जो शख्स किसी मुआहिद पर जुल्म करता है उसका माल लूटता है अगरचे वो मुआहिद है यानी मोमिन नहीं है, जिम्मी है, जिम्मी बन के रह रहा है, फरमाया मुसलमानों उसके माल की हिफाजत जरूरी है,
और उसका माल भी तुम्हारे मालों की तरह महफूज है। फरमाया जो उसको मारेगा उसके माल को लूटेगा। आना हजीजहू यौमल क़ियामा, क़यामत का दिन होगा, अल्लाह की बारगाह होगी, मैं उसकी तरफ से खड़ा हो जाऊंगा, उसके हक में बोलूंगा, उसकी हिमायत करूंगा। तो महबूब अलैहिस्सलाम जो बाद में ये कानून बनाने वाले थे, आपने अपनी सीरत की इस मरहले में भी इन सारी बातों की वजाहत अपने किरदार से फरमा दी है। यहां तक कि इस वक्त आपकी अमानत और दयानत के तज़किरे हर तरफ मशहूर हो गए हैं। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलूस, हक की हिमायत और मजलूमों की मदद, झूठ से नफरत और सदाकत से प्यार और अमानत के झंडे लहराना और खयानत की जड़ें निकालना, ये सारे मनाज़िर जिस वक्त सामने आ गए हैं। सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो उस वक्त ख़वातीन कुरैश में अपने पैसे के लिहाज से, शराफत के लिहाज से, इफ्फत व अज़मत के लिहाज से वो सरे फहरिस्त थी, उन्होंने अपना तिजारती काफिला जो है उसको अपने तिजारती सामान के लिए, खरीदो फरोख्त के लिए उसको शाम भेजना था, तो उनकी निगाह इंतखाब भी उस वक्त के माहौल में अमानत और दयानत के लिहाज से भी इस वक्त उठती है। तो सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी पे जा पड़ती है और महबूब अलैहिस्सलाम से वो दरखास्त करती है। अभी यकदे निकाह नहीं हुआ, महबूब अलैहिस्सलाम से ये दरखास्त की गई है कि आप भी हमारे काफिले के साथ जाने के लिए आप भी हमें वक्त दें और शफकत फरमाए और ये टाइम दे, ये नवाजिश कर दे। महबूब अलैहिस्सलाम ने उनके गुलाम मैसरा के साथ जाने के लिए इरादा कर लिया है। ये दूसरा सफर था, पहला वो था जो अपने चचा जान के साथ था और उस वक्त बहीरा रहम से मुलाकात हुई थी। ये दूसरा सफर है जो मैसरा के साथ है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त बुसरा शहर, जो शाम का शहर है, इराक का नहीं, बुसरा में जिस वक्त बाजार में पहुंचते हैं, वहां जाकर इस वक्त सामान वगैरह रखा जाता है। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं। मैसरा का वहां पहले भी आना जाना था और एक नस्तूर नामी राहिब के साथ पहले तारुफ भी था, उसने दूर से देखा है और वो करीब आके पूछता है, या मैसरा तो मन हाजा, ए मैसरा तुम बताओ तो सही, ये दरख्त के नीचे जो बैठे हैं ये कौन है, इनका तारुफ क्या है? वो चूंकि राहिब है, आसमानी किताबों के माहिर है, उनको तारुफ है, अलामात जानते हैं, अगरचे पहले मुलाकात नहीं हुई लेकिन रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा ऐसा चेहरा है कि जिसको देखने से अल्लाह के जलवे नजर आ जाते हैं। हक परस्तों को अगरचे काफिर भी हो, आदल मिजाज भी हो, वो भी महरूम नहीं रहता। ये चेहरा इस कदर ताबनाक है, इस कदर उसमें जलवे मौजूद है। ये नस्तूर जो है ये तो आसमानी किताबों के माहिर है और सबको जानते हैं। पूछने लगे ये कौन है, उसने कहा मैसरा ने अपने लिहाज से तारुफ करवाता है, रजुलुम मिन अहलिल हरम, ये हरम से रहने वाले एक आदमी है, हमारे साथ आए हुए हैं। उसने कहा तुम इन रजुल से ताबीर कर रहे हो और इनको एक शख्स कह रहे था, तहारी शाजराती इल्ला नबीयुन, मैं इस दरख्त की तारीफ से वाकिफ हूं, इसके नीचे वही बैठता है जो खुदा का नबी होता है। दरख्त है और यहां बैठने का जो इंतखाब इन्होंने किया है, और मकामात में भी बैठ सकते थे लेकिन हमने जो कुछ किताबों से पढ़ा है उसमें यही मजकूर है। ये वो दरख्त है जिसके नीचे अंबिया बैठते हैं और लगता यह है जो हमारी किताबों में नबी आखिरुज़्ज़मान का तज़किरा मौजूद था, ये वही पैगंबर है जिनके बारे में आसमान की किताबें सदियों से गवाहियां दे रही हैं और जिनकी आमद का इंतजार हो रहा है। तुम महज इन्हें रजुल मिन अहलिल हरम कहते हो, ये वो है जो हरम को बुतों से पाक करने के लिए आए हैं, मक्का शरीफ के हरम को पाक करने के लिए आए हैं और मदीना शरीफ को हरम बनाने के लिए आए हैं। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो गुफ्तगू हुई है मैसरा ने महफूज कर ली है, ताकि बाद के मराहिल में देखूंगा पता चलेगा वाकई नबी की अलामतें कैसी होती है और ऐलान नबूवत से पहले भी किरदार कितना ताबनाक होता है। कारोबारी बातें चल रही है,
बेअशरा हो रही है, यहां तक कि इसी दौरान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक आदमी के साथ वहां इख्तिलाफ हो जाता है सौदे के मामले में, उसका दावा और है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावा और है। यहां तक कि जब बात बड़ी दूर निकल गई है, वो कुछ कहता है, आप कुछ फरमाते हैं, उसने कहा अगर तुम बाकी सच्चे हो तो फिर इहलिफ बिल्लात वल उज्जा, आप लात की कसम उठा दे, उज्जा की कसम उठा दे, मैं आपकी बात को तस्लीम कर जाऊंगा। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे, मा हलफ तो बिल्लात वल उज्जा कब, तो मैंने आज तक ना लात की कसम उठाई है ना उज्जा की कसम उठाई है, तुम मुझे लात की कसम का कहते हो, उज्जा की कसम का कहते हो, तुम पता नहीं तुमको, मैं गुजरता हूं फिर भी उनकी तरफ देखता नहीं हूं, मैं आज तक उनके करीब जाके उनकी ताजीम नहीं की, मैंने उनको हाथ नहीं लगाया, मैं थूक देता हूं उनको देख के, मैं उज़्र मुतवज्जे नहीं होता, तुम उसकी कसमें उठाने के लिए मुझे कह रहे हो। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुसरा की उस बाजार में अल्लाह की तौहीद का सबक दे रहे हैं, लात उज्जा की कसमें उठाने वाले का जो उर्फ था, शाम वाले अगरचे अक्सर अहले किताब थे लेकिन वो समझ रहे थे क्योंकि ये लोग मक्का शरीफ से आए हैं और वहां उज्जा और लात की बड़ी इज्जत की जाती है, लिहाजा अगर इनको कायल करना है और इनसे बात मनवानी है तो कसमें उनकी उठवाना पड़ेगी। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने उनके जमीर को झंझोड़ा, फरमाया अगरचे आया मक्का से हूं, मैं बताना चाहता हूं मक्का लातो मनात का नहीं, मक्का खुदा की जात का है, मैंने आज तक उसकी कसम नहीं उठाई, इस वास्ते मैं उससे नफरत करता हूं, लातो मनात से मैं नफरत करता हूं। महबूब अलैहिस्सलाम की जुबान का इस कदर सोज था कि वो एक कारोबारी आदमी जो था कहने लगा अल कौलो कौलो का, ए मैं आपसे पहले झगड़ रहा था और लात और उज्जा की कसमें देने के लिए मैं कह रहा था, मैंने जो तुम्हारी सदाकत देखी है, चेहरे की चमक देख ली है, हरफे सोर सुन लिया है, अब मैं झगड़ा नहीं करूंगा, अल कौलो कौलो का, जो तुम फरमाओगे उसी को ही तस्लीम किया जाएगा। रुख जैसे आईने में मुसव्विर सजा हुआ, माथे की हर लकीर पे कुरान लिखा हुआ, आवाज जैसे नगमाए फितरत छिड़ा हुआ, आगोश जैसे हो दरे काबा खुला हुआ, कांपे जलाले अर्श मजाजे हलीम से, जन्नत को रह जाए कदे मुस्तकीम से। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निजाम तिजारत को तहारत देने के लिए आए हैं और इसका आगाज उसी लम्हे से हो गया था। महबूब अलैहिस्सलाम का शाम की तरफ सफर करना ये महज एक तिजारत के लिए नहीं था बल्कि तिजारत की तहारत के लिए था। महबूब अलैहिस्सलाम वहां पे तशरीफ फरमा रहे हैं, कई दिन गुजरे हैं, बिलआखिर जिस वक्त ये मरहला सामने आया है तो वो शख्स जो झगड़ा कर रहा था वो शाम के बुसरा शहर के बाजार का ताजिर जो लात और उज्जा की कसम के लिए कह रहा था, जब ये बात करता है अल कौलो कौलो का, फिर तन्हाई में मैसरा से जुदा होके कहता है मालिम तो इल्ला अन्नहु नबीयुन, इनकी बातों से मुझे यूं लगता है कि ये अल्लाह के नबी हैं, ये नबी हैं, मैंने अपने उलमा से जो कुछ सुना है और जो कुछ उन्होंने सिफात बयान की है उसके मुताबिक मुझे यही लग रहा है ये अल्लाह के नबी हैं और ये हरम से मबूस होंगे, ऐलान नबूवत करेंगे, मैं इनको नबी कहता हूं। मैसरा कहते हैं मैंने इसके भी जो तस्सुरात थे उनको भी जहन में महफूज कर लिया, मैंने नस्तूर की बातों को भी जहन में महफूज कर लिया। अभी अगला मरहला आया था, एक दिन हम दोपहर को बहर निकले हैं और इसलिए आके हम खरीदो फरोख्त करें, ये महबूब ऊंट पे बैठे हुए थे, रही तो मलिकई ने युजिल्लाने अलई है, मैंने देखा फरिश्ते उतरे हैं और इनके सर पे साया कर रहे हैं, मैंने फरिश्तों को देखा अपनी आंखों से, वो इनके सर पे साया करते थे, जब भी धूप सख्त हो जाती थी, मौसम सख्त हो जाता था, फरिश्ते साये के लिए उतर आते थे, साया करते थे। मैं देखता रहा इस बाजार में
बड़े बड़े शाम के बड़े लोग मौजूद हैं, शाम के ज़ुअमा मौजूद हैं और शाम के बड़े बड़े अजीम लोग मौजूद हैं, लेकिन ये एहतमाम और किसी के लिए नहीं है। पूरे माहौल में और पूरी सोसाइटी में फरिश्ते एक एजाज के लिए, इन्हीं के लिए उतर रहे हैं। कहते हैं, जो कुछ पहले मैंने औरों की जुबान से सुना था, मेरे दिल ने भी गवाही दे दी, ये अल्लाह के रसूल ही हो सकते हैं। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब इस सफर से वापस आ रहे हैं, मैसरा साथ है, अभी मक्का शरीफ से कुछ दूर है। मैसरा कहने लगे, मैं आपसे ये दरखास्त करता हूं, आप पहले तशरीफ ले जाएं और ये जो हमारा कामयाब दौरा रहा है, आप जाके पहले इसकी खबर दे दें। इतना नफा पहले कभी भी हासिल नहीं हुआ था और इतनी तिजारत में बरकत पहले कभी भी हासिल नहीं हुई थी, ये बरकत आपकी वजह से आई है, तो मैं ये चाहता हूं मैं जाके इसको बयान ना करूं। खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा, आप उनसे जाके ये तज़किरा कर दें। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले जाने में भी हिकमतें मौजूद थीं। पाक महबूब अलैहिस्सलाम पहले तशरीफ ले गए हैं और मैसरा पीछे है। जिस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ में पहुंचे हैं, सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा काफी खवातीन के साथ एक मकाम पे तशरीफ फरमा है और वक्त दोपहर का है। महबूब अलैहिस्सलाम ऊंट पे तशरीफ फरमा है। सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी आंखों से देखा, मलाकैन युज़िल्लान अलैहि, कि जिधर ऊंट चलता है साथ ही बादल भी चलता है, जिधर ऊंट जाता है उधर साया भी जाता है, दाएं बाएं चिलचिलाती धूप है, लेकिन जिधर यह सवारी चलती है उधर ठंडी हवाएं चल रही हैं और साया हो रहा है, रूह की बरसात हो रही है। इस चिलचिलाती धूप में जिस वक्त सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने यह मंजर देखा, अरत हो निशा आहा, उन्होंने सिर्फ खुद नहीं देखा, पास बैठी खवातीन को भी दिखा दिया, देखो ये जो तिजारती सफर पर मेरे तिजारत के लिए जो शाम गए हुए थे मैसरा के साथ, इनका मंजर कैसा है, बाकी हर तरफ धूप ही धूप है, इनकी यकताई देखो, इनके लिए साया है और इनके सर पे फरिश्ते मौजूद हैं, वो साया कर रहे हैं। सारी खवातीन ने देखा, अजीब ना, उन्होंने बड़ा ताज्जुब किया कि आज तक ये मंजर कहीं नहीं देखा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अंदाज में वापसी को देखकर आले मक्का ने एक नया मंजर देख लिया कि ये रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगरचे खुद अपनी जुबान से अभी ऐलान नहीं कर रहे इन्नी रसूलुल्लाह, कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, लेकिन हर कदम गवाही देता है, फरिश्ते आते हैं झुकते हैं और साया करते हैं, ऐलान करते हैं कि ये अल्लाह के रसूल हैं। पत्थर पत्थर बोलता है, पत्ता पत्ता बोलता है, शजर हजर बोलते हैं। तो महबूब अलैहिस्सलाम जिनके बारे में हर चीज गवाही दे रही थी, क्या उन्हें खुद खबर नहीं थी कि अल्लाह ने मुझे क्या मनसब दिया हुआ है? सिर्फ इंतजार उस वक्त का था जब अल्लाह की तरफ से ऐलान का हुक्म आ जाए, वरना अभी हजरत आदम अलैहिस्सलाम का खमीर तैयार भी नहीं हुआ था, उस वक्त से पहले अल्लाह ने इनको नबूवत का ताज पहना दिया था। खुद जामे तिर्मिज़ी में है, मता हुआ जब लकन नबुवा, नबुवत आपके लिए कब साबित हुई? फरमाया आदम बैन रूह वल जसद, अभी वो तैयार नहीं हुए थे, मेरे लिए उस वक्त नबुवत साबित है। इससे मुराद अल्लाह के इल्म में नबुवत का सबूत नहीं है, जिस तरह के कुछ लोग कहते हैं कि इसका मतलब ये था कि अल्लाह के इल्म में उस वक्त था कि आप नबी हैं, इसमें फिर आपकी खसूसियत क्या है? ये तो सारे अंबिया के बारे में अल्लाह को इल्म था कि ये नबी बनेंगे, तो इस सबूत का मतलब यह है कि रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बाकी तमाम अंबिया और रुसल अलैहिस्सलाम से अलहदा खसूसियात अता फरमाई है। फरमाया आदम अलैहिस्सलाम जो बशरियत के बाप है, अभी वो पैदा ही नहीं हुए थे, अल्लाह तबारक व ताला ने मेरी नबूवत उस वक्त भी साबित फरमा दी थी। मुहतशम सामिन हजरात, अब ये उसकी अलामत है, इजहार हो रहा है सीरत के ये साल। महबूब अलैहिस्सलाम वापस पहुंचे हैं, थोड़ी देर के बाद जिस वक्त मैसरा आ गए तो सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा, अगरचे उन्होंने मुनाफे की खबरें बहुत सुन ली हैं, लेकिन उनको सब मुनाफा भूल गया है। कहती हैं, मैसरा मैंने अजीब बात देखी है, ये जो तुम्हारे साथ तिजारत के सफर पे गए हुए थे, जब ये वापस आए हैं, मैं भी गवाह हूं, ये सारी खवातीन भी गवाह है, हमने देखा है
इनके सर पे एक नूरानी साया था और पाए धूप थी, मगर ये उस साये में चल रहे थे। हमने फरिश्तों को देखा है, फरिश्ते इनके सर पे साया कर रहे थे। इब्ने हिशाम ने लिखा है कि मैसरा कहने लगे, तुम एक मर्तबा देखने की बात करती हो, रही तो जालेका मुल्ज़ो खरजना मिन शाम, जब से हम शाम से वापस आ रहे थे मैंने सारे रास्ते में ये मंजर देखा है। हमने सारे रास्ते में मैंने मुशाहदा किया है। और ये इब्ने हिशाम का अपना तबसरा है कि वो मैसरा जो गए तो थे इस तरह साथ पार्टनर बन के कि ये मुआमिन होंगे और मैं भी कारोबार करूंगा, मगर अल्लाह ने उनके दिल में इतनी मोहब्बत डाल दी थी, इतनी मोहब्बत डाल दी थी कि वो महबूब अलैहिस्सलाम के गुलामों की तरह दाएं बाएं दौड़ते और खिदमत करते नजर आ रहे थे, क्योंकि उन्होंने वो लफ्ज़ सुन लिए थे नस्तूर के, काश के मुझे खुदा वक्त दे जब ये ऐलान नबूवत करे तो मैं इनका कलमा पढ़ने में खुश नसीब बन जाऊं। मोहतशम सामी हजरत, ये सारी सदाकतें सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा उन्होंने महसूस कर ली हैं, देख भी ली हैं, सुन भी ली हैं, और फिर उन्हें बिलखसूस मैसरा ने वो नस्तूर और उस आदमी का वाकया बयान कर दिया जो पहले झगड़ रहा था और फिर इन्हें नबी कह रहा था। पहले झगड़ा करता था और लात और उज्जा की कस्में उठाने के लिए कह रहा था, और फिर जिस वक्त इन्होंने इनकार किया और झंझोड़ा है, कहता है कि लगता है कि ये अल्लाह के नबी हैं। ये पैगाम भी उन्होंने सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा को सुना दिया है। अब उन्होंने एक नई तहकीक शुरू कर दी है। वो अपने चचाजाद भाई बरका बिन नौफिल उनके पास पहुंचती हैं, वो आसमानी किताबों के माहिर हैं, उनसे कहती है ये अजीब सिलसिला शुरू हो गया है, मैंने अजीब मंजर देख लिया है और अजीब बातें सामने आ रही हैं। ये नौजवान हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी उम्र के 25वें साल तक पहुंचने वाले हैं, जिनकी अमानत और सदाकत के तज़किरे हर तरफ मौजूद हैं, वो इस कदर बुतों के खिलाफ है, इस कदर वो शिर्क से बेजार है और इस कदर वो तौहीद के अलमबरदार है। शाम के बाजार में जब उनसे कहा गया था लात की कसम उठाओ, उज्जा की कसम उठाओ, उन्होंने झिड़क दिया इसको और इस कदर इसको मुस्तैद कर दिया है और इस कदर उन्होंने वहां पे तबलीग की है, वहां के लोगों ने इन्हें नबी कहना शुरू कर दिया है। और फिर मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि बादल आते हैं, साया करते हैं, फरिश्ते आते हैं, साहिबान लगाते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा है। ऐ वरका बिन नौफिल, तुमने भी बड़ी किताबें पढ़ी हैं, तुम अपने इल्म के आईने में देखो तो सही, तुम्हें इनकी तस्वीर कैसी नजर आती है। वरका बिन नौफिल कहने लगे, इन काना मा तकूलीन हक्का फइन्नहु नबीयुन हक्का, पर अगर जो तुम कह रही हो ये बातें सच्ची हैं तो फिर मैं गवाही देता हूं ये सच्चे रसूल हैं। मोहतशम सामी हजरत, इस मकाम पर फिर वरका बिन नौफल जो है उन्होंने बाकायदा एक कसीदा लिखा और उसके तकरीबन 20 के नजदीक अशआर हैं रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, आपकी नूरानियत का तज़किरा करते हुए, आपके जोर इस्तिदलाल का तज़किरा करते हुए, आपके तर्ज तकल्लुम का तज़किरा करते हुए वरका बिन नौफल वो पूरी तफसील से बोलते हैं कि ये वो रसूल है, इस अंदाज से आए हैं, यक्षिमु व यकूनु गालिबन अल खसम, के जब भी ये बात करेंगे, जब भी ये तबलीग करेंगे, जब भी ये लोगों को मायल करेंगे, जब भी ये दावत देंगे, इनके तर्ज गुफ्तगू से मुझे ये पता चल गया है कोई शख्स दुनिया में इनकी बात की जवाब नहीं दे सकेगा, इनका मुकाबला नहीं कर सकेगा, इनका जोर इस्तिदलाल इतना तेज है, इनकी गुफ्तगू इतनी वजनी है, इनके जुमले इस कदर वो माना से भरे हुए हैं कि जिस वक्त बोलते हैं जो दावा पेश कर देते हैं उस पर दलील दे देती है, कियामत आ सकती है उस दलील का कोई जवाब दे ही नहीं सकता। मोहतशम सामी हजरत, सैयद आलम नूर मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्र मुबारक के इस मरहले में और सीरत के इस दौर के अंदर भी सदाकतों के अलमबरदार हैं। और फिर इस तसलसल को कुरान मजीद की इस आयत की रोशनी में देखो, वलल्लाखिरतु खैरुल्लाका मिनल उला, हर बाद वाला लम्हा जब लोग ये सोच रहे थे कि शायद जब 20 साल के होंगे तो फिर किरदार कैसा हो जाएगा, और ये सोच रहे थे
जब 25 साल के होंगे तो फिर शायद किसी कारोबार में लग के ये माजल्ला झूठ की तरफ मायल हो जाएंगे या दीगर मजबूरियां आ जाएंगी सामने और फिर बहुत से अपनी उम्र के मुताबिक तकाजे बदलते जाएंगे और पहला जो मंजर था तहारत और तकवे का वो बदलता जाएगा। लेकिन कायनात की आंख ने देखा और जमाने के कान ने सुना और अर्शियों ने झुक झुक के मुशाहदा किया और फर्शियों ने अपने कानों से इस बात को सुनकर फिर जबानों से गवाहियां दी हैं कि दुश्मन भी सादिक कहते हैं, दुश्मन भी इन्हें अमीन कहते हैं। जूं जूं उम्र मुबारक में इजाफा होता जा रहा है, वलल आखिरतु खैरुल्ला का मिनल ऊला, नए नए बाब खुलते हैं, नए नए फूल खिलते हैं, नई नई तजलियां आती हैं और ऐसा इजहार होता जा रहा है कि अब जर्रा खाक को भी पहचान है कि मुझ पे अल्लाह के नबी ने कदम रखा है। मोहतरम सामिन हजरात, ये जो अभी अगला महला इससे ऐलान नबूवत से पहले का काफी मौजूद है, लेकिन यहां तक जो सीरत के हमारे सबक हो गए हैं, देखिए कोई मरहला भी ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर से हमें ऐसी नूर न मिलता हो कि ये मुनफरिद शख्सियत है, मुनफरिद जात है, ये यकता है और ये मुनफरिद है, इन जैसा और कोई नहीं। उस वक्त में, उस माहौल में जब अगर अल्लाह की तरफ से अभी वाहज नहीं आई थी, इन्होंने ऐलान नहीं किया था, उस वक्त भी खुशबू इतनी थी, उस वक्त भी चमक इतनी थी। जब वही आ गई, सिलसिला शुरू फरमा दिया, कुरान का नुजूल होने लगा, ऐलान नबूवत कर दिया, वो तोहफा जो सदियों से मिला हुआ था उसके बारे में ऐलान कर दिया, तो फिर महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत की तजलियां कैसी होंगी। इस मकाम पे एक बड़ी बात काबिले गौर है, हमारे इस दौर के कुछ सीरत निगारों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐलान नबूवत से पहले की जिंदगी और बाद की जिंदगी में फर्क करते हुए यहां तक माजला लिख दिया कि वो एक चरवाहे थे और उनकी 40 साल जिंदगी को देख के पता ही नहीं लगता था कि इनको अल्लाह का नबी बनाया जाएगा। इस कदर गुस्ताखियां महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत के बयान की आड़ में तफहीम लिखने वाले लोगों ने कर दी है कि कोई पता ही नहीं चलता था और ये लफ्ज़ बोल दिए कि चरवाहे को पकड़ के नबी बना दिया गया। माजल्ला रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से लेकर ये 40 साल गुजरने तक कोई महला ऐसा नहीं है जो ये दावा और ऐलान ना करता हो कि ये सिर्फ अजीम इंसान ही नहीं, सारे पैगंबरों में से भी पहले नंबर पे हैं। इनके बारे में जब दरख्त बोल रहे हैं और महबूब अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं, इन्नी लआरिफु हजरम बिमक्कता काना युसल्लिमु अलैया कबल अन उबअसा, मैंने अभी ऐलान नबूवत नहीं किया था मगर मैं उन पत्थरों को जानता हूं जो उस वक्त भी मुझे कहते थे अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। इस वास्ते रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में ऐसे अल्फाज बहुत नाजेबा है। ये महबूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए हैं, विलादत के वक्त ही जो मंजर था वो जाहिर कर रहा था कि इनका मर्तबा और है। जब काबा झुका हुआ था इनके घर की तरफ तो क्या ऐलान कर रहा था, लोगों ये मुझे पाक करने के लिए आ गए हैं और लोगों को मेरी तरफ झुकाने के लिए आ गए हैं। मैं मस्जिद तो नहीं हूं मगर किबला हूं अल्लाह की जात का, लोगों को मेरी तरफ झुकाएंगे, मैं इनकी तरफ झुकने वाला हूं। विलादत से ही ये निशानियां सामने आई हैं। फिर दूध पीना, हर हर मरहला, हर हर मरहला, अगर 40 साल तक की वो सारी गवाहियां इकट्ठी की जाएं, खुदा की कसम सैकड़ों नहीं हजारों तक पहुंच जाएंगी। जिस महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत के 40 सालों में हजारों गवाहियां ऐसी मौजूद हैं, क्या उन्हें यह कहा जा सकता है कि उनके 40 सालों का नबूवत से कोई ताल्लुक ही नहीं बनता था, बस महज उनको नबी बना दिया गया? नहीं नहीं, ये अदावत और बुगल हो सकता है, ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत नहीं है। सीरत उनकी यह है जो मैं आपके सामने मुस्तनद माखज़ से बयान कर रहा हूं। जिधर भी कदम रखा है, जिधर भी जलवा दिखाया है, जिधर भी अपना चेहरा किया है, जिससे भी गुफ्तगू की है, अगर वो काफिर था, अगर हासिद नहीं था, जिद्दी नहीं था, उसने भी माना है, यकीनन ये नया नूर लेके दुनिया पे तशरीफ लाया है। इसी बुनियाद पे खालिक कायनात जल्ला जलालू ने कुरान मजीद में जब कसम उठाई है, फरमाया लामरू का महमूद, मुझे तुम्हारी उम्र की कसम, तो क्या उम्र 40 साल से बाद शुरू होती है? मुझे तुम्हारी उम्र की कसम, अल्लाह कसम उठा रहा है तो वो चीज कितनी अजीम होगी जिसकी खुदा कसम उठा रहा है। तो महबूब अलैहिस्सलाम की सीरत
की तत्हीर, ऐलान नबूवत के बाद के जो मनाजिर हैं वो तो अलहदा रह गए। ये 40 साल जिन मराहल को अब हम बयान कर रहे हैं ये भी उमर मुबारक का हिस्सा है। और कितना अजीब हिस्सा है, हर साल, हर महीना, हर हफ्ता, हर दिन, हर घंटा, हर मिनट और हर लम्हा इतना अजीम है, इस लायक है। और तो और रहा, खुदा की जात भी उसकी कसम उठा रही है, लामरू का मुझे महबूब तुम्हारी उम्र की कसम, विलादत के वक्त की कसम, फिर एक लम्हा जब जिंदगी का गुजर गया था उस लम्हे की कसम, जब एक घंटे की तुम हो गए मुझे उस घंटे की कसम, जब एक हफ्ते की हो गए मुझे उस हफ्ते की कसम, जब तुम एक महीने की हो गए मुझे उस महीने की कसम, जब एक साल के तुम हो गए मुझे उस साल की कसम, जब 5 साल के तुम हो गए मुझे 5 साल की कसम, जब 10 साल के हो गए मुझे 10 साल की कसम, जब 20 साल के हो गए मुझे 20 साल की कसम। यह सीरत इतनी चमकदार है जिसका हर लम्हा इतना कीमती है, खालिक़े कायनात ने कसम उठा के उसकी अजमतों को वाजे फरमा दिया है। कौन चरवाहों की कसमें उठाता है और कौन चरवाहों के तज़किरे करता है, ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का मकाम है। खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने पूरी जिंदगी मुबारक जो है उस पर यह मोहर लगा दी है कि इनके किसी लम्हे से मैं नाराज नहीं हूं, इनकी जिंदगी में एक लम्हा भी ऐसा नहीं है कि जिसे मैं नापसंद करूं, जिससे मैं नाराज हूं, जिसमें ये मुझे खुश ना कर रहे हो, जिस लम्हे के अंदर ये मुझसे दूर हो, ऐसा कोई लम्हा इनकी जिंदगी में नहीं गुजरा। इस वास्ते कि मैं हर लम्हे की कसम तब उठा रहा हूं कि हर लम्हा इनका मेरी रिजा के मुताबिक गुजरा है। इस अजमत के साथ ये सारे साल गुजरे हैं, सीरत के माहो साल। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारे हैं। नुजूल कुरान बाद में हुआ है, लेकिन याद रखो ये 40 साल किरदार और 40 साल पुख्तगी जहां अल्लाह की तौहीद की दलील है। फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन कबलिही अफला ताकिलून, ए काफिरो कुरैश मक्का कुछ अकल की बातें करो, अब मुझसे दलीलें ना मांगो, मैंने 40 साल दलील के लिए तुम में गुजारे हैं। लबिस्तु फीकुम उमरन मिन कबलिही, मैं गुजार चुका हूं, तुम्हारे अंदर रह चुका हूं, बाहर से नहीं आया। अफला ताकिलून, कोई अकल भी है तुमको? अकल है, मुझसे दलीलें मांगते हो, ये अकल की बातें नहीं। 40 साल मेरे तुम्हारे सामने हैं जो वाजे कर रहे हैं कि अगर मैंने कहा है खुदा एक है तो सच बोलता हूं, क्योंकि मैंने 40 साल में झूठ नहीं बोला। अब रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जिंदगी अल्लाह की तौहीद की दलील है, अपनी रिसालत की दलील है। इस लिहाज से भी सीरत की अजमतें देखिए जो ऐलान नबूवत से पहले है, और फिर इस लिहाज से भी देखिए खालिक़े कायनात ने कुरान नाजिल करना था, कोई किताब ऐसे नाजिल नहीं हुई जिस तरह कुरान नाजिल हुआ है, और इसका जलाल ही अलहदा था। लौ अनज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिल लराईतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह, हम पहाड़ पे नाजिल करते तो वो रेजा रेजा हो जाता। आखिर जब दिल पे नाजिल हुआ तो वो दिल नजूल से पहले क्या कुछ हासिल कर चुका था। अगर पहाड़ पे नाजिल होता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाते, माज़ल्लाह किसी चरवाहे का दिल वैसे बर्दाश्त कर सकता। पहाड़ पे जिस कुरान का नजूल होता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता, एक पैकर इंसानी है और सीने और उस दिल पर कुरान का नजूल हो रहा है जिसकी एक आयत पहाड़ों को रेजा रेजा कर देती। उस दिल ने कितनी तवानाई हासिल कर रखी थी जिसने पूरे कुरान को बर्दाश्त कर लिया था। ये 40 साल की तैयारी देखिए रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत यह साबित कर रही थी। जब कुफारे मक्का ये कह रहे थे ए अल्लाह अगर तूने कुरान नाजिल करना था तो बड़े बड़े चौधरी मौजूद थे, बड़े बड़े अजीम लोग मौजूद थे, लौला नुज़िल हाज़ल कुरान अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम, ये जो मक्का और ताइफ में बड़े किसी आदमी पर तू नाजिल कर देता, उनके नजदीक बड़ाई का मेयार सोना चांदी और चुदराहट थी, वो कह रहे थे किसी बड़े पर नाजिल कर देता। तो खालिक़े कायनात ने फरमाया कोई बड़े से बड़ा भी हो
इस कुरान को बर्दाश्त पहाड़ नहीं कर सकते तो उर्वा बिन मसूद जैसे लोग कैसे इसको बर्दाश्त कर सकेंगे। फरमाया बड़ा हकीकत में वही है जो कुरान को बर्दाश्त करने वाले हैं, लिहाजा मैंने सबसे बड़े इंसान पर इस कुरान को नाजिल किया है जिनका कल्ब मुतहर एक तरफ इतना नरम है कि अगर उम्मती के पांव में कांटा चुभे उनको दर्द महसूस होता है, और दूसरी तरफ ताकत इतनी है, पावर इतनी है, तवानाई उसमें इतनी है, 40 साल में इस कदर नूर भर दिया गया है और इस कदर सीरत के तलजलवे उनमें मौजूद हो गए हैं। पहली आयत आई है या दूसरी आई है, आखिर तक कुरान मजीद का नजूल होता रहा, ना इससे बेहोश हुए हैं और ना ही पैकर में माजल्ला पियासी तब्दीली आई है। महबूब अलैहिस्सलाम ने अपने सीने में उस जलाल को बर्दाश्त करके आज जमाल बना के अपनी उम्मत को अता फरमा दिया है। ये अगर उस सीरत को ना माना जाए तो ये सारे मरहले जो हैं उनके लिए फिर दलीलों की जरूरत पड़ जाएगी। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साल जिंदगी जो ऐलान नबूवत से पहले की है वो हर चीज की दलील बनती जा रही है, और इसकी अजमतें और क्या हो सकती हैं कि मेरे महबूब अलैहिस्सलाम के 40 साल हैं और अल्लाह की तौहीद की दलील बन रहे हैं। मेरे भाइयों, कुरान मजीद बुरहान रशीद रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अथर पे नाजिल हुआ, और आज हमें ये तौफीक मिली। बच्चा बच्चा उस कुरान की तिलावत करता है, छोटे छोटे पढ़ लेते हैं, जो पहाड़ों पे नाजिल होता वो रेजा रेजा हो जाते, बच्चा बच्चा हाफिज बन गया है। आज ही हमारे यहाँ मस्जिद में मदरसा सिद्दीकिया का इम्तिहान था शोभा हिफ्ज का, और बंदा नाचीज ने खुद इम्तिहान लिया। छोटे छोटे बच्चे इतना खूबसूरत पढ़ते हैं और इतने बेहतरीन अंदाज में उन्होंने सुनाया है। बच्चे छोटे छोटे हैं और कुरान मजीद सीनों में महफूज हो रहा है। अगर अब भी किसी को शक हो कि शायद वो मुश्किल कुशा है या नहीं, तो फिर उसे अपने अकल का इलाज कराना चाहिए। कितनी बड़ी मुश्किल थी बंदा इस मकाम पे पहुंचता कि कलाम अल्लाह का हो अपनी जुबान से ये बोल सके, इसे ये मर्तबा क़यामत तक नहीं मिल सकता था। ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की मुश्किल कुशाई है, उनके सीने ने जज़्ब किया है, जमाल बना के बच्चों बच्चों तक पहुंचा दिया है। अल्लाह तबारक व तआला हमें सीरत के अनसरार को समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।